السلام علیکم ایوریون, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے, خوشباش ہوں گے, اپنے اپنے گھروں میں صحیح سلامت ٹھیک ٹھاک ہوں گے. اور آج میرے اندر ایک الگ سی انرجی ہے, پتہ نہیں شو ہو رہی ہے کہ نہیں, میری نیند پوری نہیں ہوئی اس لیے میں بھی تھوڑی سی ڈاؤن ہوں, لیکن ہوں بہت خوش. اس کی وجہ یہ ہے کہ میرا ٹرائیپوڈ آیا ہے اور میں اوور ایک کر جاتی ہوں سم ٹائمس, تو اگنور, بس آپ میری خوشی کے ساتھ خوش ہوں گے. اور میں نے آپ لوگوں سے اجازت مانگی تھی کہ میں ویڈیو ابھی آج کل نہیں بناؤں گی, لیکن ظاہر ہے کچھ آپ انٹرسٹنگ کرتے ہو یا دیکھتے ہو تو ویڈیو تو بناتے ہیں نا, تو ہر وقت تو نہیں میں بزی رہتی نا, تو پھر میں اتنا ٹائم تو آپ لوگوں کے لیے نکال ہی سکتی ہوں. تو یار میں آپ کے ساتھ تھوڑا سا اپنا پرسنل ایکسپیرینس شیئر کروں گی. ادھر میں نے کوڑے میں کچھ پھینکا ہوا, میں آپ کو دکھاتی ہوں. ایک تو یہ ہے جی, یہ دیکھیں, ٹھیک ہے, یہ میں لے آتی ہوں آپ کو, میں دکھاتی ہوں. ایک اور ایک یہ ہے, ٹھیک ہے, میں آپ کو دکھاتی ہوں. باقی چیزیں ہم نے نہیں دیکھنی, اگنور, کیونکہ یہاں میں کام کرتی ہوں, پینٹنگ کرتی ہوں, تو میرا ایشو رہتا ہے. مجھے چاہیے ہوتی ہیں یار چیزیں, جہاں میں نے پھینکی ہوتی ہیں مجھے پتا ہوتا ہے. یہ میرا ٹرائیپوڈ تھا, یہ میرا پہلا ٹرائیپوڈ تھا, ٹھیک ہے. اس سے میں ویڈیوز شروع میں بناتی تھی, اس سے پہلے میں نے ایک دو ہاتھ سے بنائی تھی. تو اس میں کیا تھا, یہ دیکھیے ٹیپس لگی ہوئی ہیں, اور کیا غربت کا عالم ہے. مجھے ضرورت پڑی تو کل پرسوں میں نے اس کے ساتھ اپنی ایک پرانی ہینڈ فری باندھ کے گزارا کیا. مجھے بہت ایسی مفلسی کا عالم محسوس ہوا. پھر میں نے سوچا کہ یار اتنا بھی کیا, میں نے نئی آرڈر کر دی. اور لیکن اس سٹوری کے بعد نا پھر میں نے یہ منگوایا, اور یہ دونوں میں نے دراز سے منگوائے تھے, اور جو یہ تھا نا مجھے لگا اس کے کلر کی وجہ سے, میں نے کہا یہ اچھے والا ہے. بعد میں مجھے احساس ہوا کہ یہ تو ایک ہی چیز ہے, ایک ہی جتنا ہے, اتنا ہی کچا سا گندا سا ہے یہ. تو یہ ٹوٹ جاتے تھے اور مجھے بہت مشکل سے ان کو سٹینڈ کرنا پڑتا, اوپر سے ہلکے پھلکے بہت تھے, مطلب آپ پھونک مار کے اڑا دیتے. تو میں بہت دکھی تھی اس سے. تو پھر میں نے یہ لیا. آئی ایم سو ایکسائٹیڈ. پہلے تو یہ میری فیوریٹ شیٹ, اس شیٹ کو میں سنبھال کے رکھوں گی, اور جب اس کے اندر سے سارا میں ٹک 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 کر نہیں لوں گی نا, تب تک میں اس کو پھینکوں گی نہیں. دوسری بات, آپ نے میرے ہاتھوں کو اگنور کرنا ہے, اس کے اوپر کلر لگا ہوا ہے, گندے نہیں ہیں, کلر لگا ہوا ہے. میں پینٹنگ کرتی رہتی ہوں سارا ٹائم, تو پھر یہ اترتا نہیں ہے, اس لیے یہ لگا ہی رہتا ہے. پھر میں اس کو ایک ہی دفعہ دھوتی ہوں, بھی زور کا ٹائم ہے تو میں کر لوں گی. Here we go. یار ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا, بور نہ ہونا, یہ بڑی مزے کے کچھ نکلنے لگا ہے. ہائے ایک اور شاپر, یعنی کہ شیٹ. پر چلو کوئی نہیں, ٹائم زیادہ اچھے سے پاس ہوگا. ٹک ٹک کرنے والا ایک اور مجھے مل گیا. پہلے درشن ہوتے ہیں ہمیں اس لیٹر ٹائپ کے کچھ کچھ چیز کے, وہ میں بعد میں دیکھوں گی. پہلے تو نکالتے ہیں ہم یہ ٹرائیپوڈ, اس کو بولتے ہیں جی آکٹوپس ٹرائیپوڈ. یہ نا پتہ کیا کرتے ہیں, یہ میں آپ کو بول کے دکھا دیتی ہوں. پہلے تو نکل رہا ہے اس میں سے, یہ کیا ہے بھائی, یہ کیا ہے. اچھا یہ وہ ہوتا ہے لگاتے ہیں موبائل کے ساتھ, جو پہلے میرے پاس یہ تھا ہلکا سا, ٹوٹ جاتا تھا دو ٹکے کا. اچھا تو اب یہ میں اس کو کھول رہی ہوں, اور یہ دیکھو جی میرا ٹرائیپوڈ. اب اس کا فائدہ یہ کہ دیکھیں آپ نا, یہ ٹوٹتا نہیں ہے, یہ اس طرح ہی مڑ چھڑ جاتا ہے, اور آپ کسی بھی اس کو لٹکا کے جھولا دیتے ہوئے بھی اپنی ویڈیو بنا سکتے ہو. تو یہ بہت پکا ہے یار, آپ کو میرے ہاتھوں کے زور لگانے سے پتہ چل رہا ہوگا کہ کتنا مطلب اسٹرانگ ہے, اور اسٹرانگ چیز چاہیے ہوتی ہے بھائی. بڑا موبائل جو ہوتا ہے اس کو ہولڈ نہیں کر پاتے ہیں جو چھوٹے سستے ٹرائی پوڈز ہوتے ہیں نا. اور یہ دیکھیں اس کی کیپیسٹی چیک کریں. ہیئر وی گو.
जी तो ये है इसकी कंपनी, और ये आप देख सकते हैं कि किन किन पर्पज़ के लिए यूज़ हो सकता है। आप इसको किसी भी चीज़ के साथ लगा सकते हैं। स्टिकर जो ना, एक और भी था, ये देखो ज़रा, ये रहा, ये देखो भाई साहब ने मुझे दो दो स्टिकर्स भी दिए हैं। हाय कितने अच्छे, थैंक यू सो मच। फाइनली मैं इसको खोलने वाली हूँ। ये इसकी प्राइस है और यहाँ पर मेरा नंबर वंबर लिखा हुआ है, इसकी मेज छुपा रही हूँ, ठीक है। ये है जी, बहुत अच्छा, थैंक यू सो मच, और अल्लाह ताला आपकी कमाई में बरकत डाले और औरों को भी तौफीक दे के वो अच्छी चीज़ें बेचें। ढाई ढाई रुपये की चीज़ हज़ारों में ना बेचें। हम बड़े हलाल की कमाते हैं भाई, बड़ी मेहनत करते हैं सब लोग। तो मैं तो अभी YouTube से भी नहीं कमा रही, और मैंने YouTube से कमाने का फ़ैसला भी नहीं किया अभी तक, तब मेरा प्लान नहीं है YouTube से कमाना। अच्छा ये चीज़ क्या है, मैं आपको थोड़ा सा बताती हूँ कि ना, ये है ना, ये जो ऊपर गोल सा बना हुआ है ये घूम जाता है, ठीक है, और ये इस तरह करके इसका एक पेच भी लगा हुआ है इसको लूज़ करने के लिए, ठीक है। और एक ये पेच मैंने खुद इसको लगाया ना जब अनबॉक्सिंग करी थी, तो आपने देखा था। अच्छा इस तरह तो बनती है YouTube वीडियो, और इस तरह आप TikTok स्नैप वीडियो जो भी यूज़ करना होता है ना आप कर सकते हैं। एक बात आपको और बतानी थी कि जब भी कोई चीज़ लेना, मेरा एक्सपीरियंस है कि जब भी कोई चीज़ लें ऑनलाइन तो दिल ना उठाएंगे और एक चीज़ अच्छी नहीं। मैं आपको बताती हूँ मेरे भी एक्सपीरियंस हैं कुछ, कि मेरे साथ बहुत बुरा बुरा भी हुआ था कि मैंने एक फ़र्स्ट टाइम ना Instagram पे इस तरह पेजेस देखने शुरू किए ना, तो अबाया था एक बहुत खूबसूरत बहुत प्यारा, तो मैंने ना वो अबाया ऑर्डर कर लिया। अच्छा उसकी प्राइस भी बहुत कम, तो मैंने कहा फॉर द फर्स्ट टाइम था मैं इंस्टाग्राम पे, नई नई यूज़र थी, मैंने वो ऑर्डर कर दिया, वो 1200 का था। मैं तो खुश हो गई, मैंने कहा यार आम बाज़ारों में 1600 का घटिया से घटिया सस्ते से सस्ता मिलता है उस दौर में, ठीक है, अभी तो 2000-2500 तक का होता होगा। तो फिर ना मैंने वो ऑर्डर कर दिया, जब वो आया उसके पैकेज के ऊपर लिखा था ब्लू, मैंने ऑर्डर ब्लैक किया था, तो मैंने उसको पैसे दे दिए और निकल, वो वैसे भी पैकेज खोलने की इजाज़त नहीं होती शायद आपको बताओ, तो मैंने जब उसको खोला बेबी पिंक, और उसका इतना गंदा स्टफ के बॉयज़ की जो बुनियान होती है उससे भी गंदा कपड़ा, और वो मैंने फिर वेस्ट कर दिया। बड़ा मेरा दिल दुखा रहा, आज तक मेरी मामा से मुझे डांट पड़ती है उस एक ऑनलाइन शॉपिंग पे। फिर मैंने काफ़ी अर्से तक नहीं की, और अब थोड़ी थोड़ी कभी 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 कभी, कभी करती रहती हूँ, लेकिन सोच समझ के, बहुत ज़रूरत होती है तब करती हूँ, और वैसे अब वैसे भी कोरोना है तो ज़रूरत पड़ती रहती है। तो मैं इसके बारे में ये कह रही थी कि एक चीज़ और मैंने आपको कही थी, अब दराज या OLX और चीज़ें ऐसी वैसी जगहों पर जाते हैं ना, तो उसको उसका जो ऐड होता है ना उसको ऑब्जर्व किया करें। मिसाल के तौर पे अगर आपने दराज पे शॉपिंग करनी है, इस तरह की ऐप्स जो होती हैं वहाँ शॉपिंग करनी है ना, तो आप पहले देखो कि उसके रिव्यूज़ क्या हैं, कमेंट्स क्या हैं, स्टार्स कितने हैं। जो सेंट ट्राइपॉड्स ने बहुत दुखी किया भाई, सीरियसली मैं बहुत खुश हूँ आज, ईद से पहले मेरी ईद हो गई है। वैसे मैं आपको पेंटिंग के हाल भी दिखा देती हूँ कि ये देखिए मैं यहाँ तक पहुँच गई हूँ, मैंने ये पेंट कर लिया है और आज मैंने इसको इतना कंप्लीट किया है। मज़े की बात आपको बताती हूँ, मेरे 443 हो गए हैं आज सब्सक्राइबर्स ना, और मैं बहुत खुश हूँ इस पर। मुझे अभी भी याद है जब मैं 38 पे पहुँची थी ना, जब मेरे 38 सब्सक्राइबर्स हो गए थे यार, बढ़ ही नहीं रहे थे, मैं बहुत परेशान थी, मैं कही अल्लाह मैं क्या करूँगी। असल में पता क्या बात है, लोगों की इंटेंशंस होती हैं कि वो YouTube पे आएँ और उनके सब्सक्राइबर्स बढ़ें और उनको YouTube से पैसे मिलें। मेरी इंटेंशंस पता क्या है कि मुझे सब्सक्राइबर्स मिले, मैं आपको सच बता रही हूँ, बिल्कुल सच, मैं थोड़ी सी नाउन हो जाऊँ और अगर इससे मुझे क्लाइंट्स मिले, ठीक है। मैं मेहनत करती हूँ, मैं पेंटिंग्स करती हूँ, मैं बहुत मेहनत करती हूँ, ठीक है, मैं महीनों लगा के एक पेंटिंग करती हूँ, और क्योंकि मैं स्टूडेंट हूँ और बिगनिंग में इतनी ज़्यादा मुझे उम्मीदें नहीं बांधनी चाहिए, लेकिन मेहनत करनी चाहिए ना, तो मैं मेहनत कर रही हूँ और कोशिश कर रही हूँ कि लोगों तक मैं अपना टैलेंट और अपना आर्ट पहुँचा सकूँ। तो मुझे यूट्यूब एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिला कि जहाँ मुझे आर्ट खरीदने वाले। और मैं आपको एक और बात बताती हूँ कि मैं ना बहुत कम बजट पे अपनी आर्ट सेल करती हूँ। मेरे जूनियर्स भी हैं ना, वो बहुत महंगी महंगी पेंटिंग्स बेचते हैं, लोगों की पेंटिंग्स करते हैं, और मैं पेंटिंग्स करती हूँ, मैं आपको बताती हूँ मेरी क्या कैटेगरीज हैं। मैं बनी बनाई पेंटिंग्स जो मेरे इधर स्टूडियो में पड़ी हुई हैं वो भी सेल करती हूँ, अगर कोई इमेज हो जो आपको बनवाना हो मैं वो भी सेल करती हूँ। उसके अलावा लोगों की ज़्यादातर डिमांड आती है कि मुझे ना हमें अपना पोर्ट्रेट बनवाना है, या किसी की बर्थडे आ रही है, किसी को गिफ्ट देना है वैलेंटाइंस डे पे, तो रश लगा होता है समटाइम्स, तो उनके पोर्ट्रेट्स बनाती हूँ और आपकी इजाज़त से फिर मैं उनको इंस्टाग्राम पे पोस्ट करती हूँ, तो जो इजाज़त देता है तो ठीक है, नहीं तो मैं उसको सीक्रेट रखती हूँ। तो मुझे सिर्फ और सिर्फ क्लाइंट्स चाहिए
और इस वजह से मैं YouTube पे वीडियोस बनाती हूँ। तो मेरे हो गए हैं जिसमें आर्ट क्रिटिसिज्म है, उसमें मेरा ड्राइंग है, उसमें मेरा आर्ट थेरेपी है, मतलब बहुत आर्ट थेरेपी होती है, साइकोलॉजी से रिलेटेड होता है वो। तो ये तीन हो गए हैं, अब दो रह गए हैं जिसमें ज्यूरी होगी मेरी पेंटिंग्स की, सारा साल जो मैंने काम किया अपना थीसिस पे वो, और उसके अलावा मेरा आर्ट इन पाकिस्तान वो लिखना होगा, ऑनलाइन एग्जाम होगा लिखना होगा, ऑनलाइन एग्जाम होगा लिखना होगा ऑनलाइन, समझ रहे हो। हाँ तो वही, और फिर ये है कि बस आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखें, अपने घरों में रहें, ईद अच्छे से मनाएं, अल्लाह हाफिज़। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, कोई सवाल है तो कमेंट करें, शेयर करना आपकी मर्ज़ी और सब्सक्राइब करना तो बनता है। थैंक यू सो मच, कीप वॉचिंग, कीप सपोर्टिंग, अल्लाह हाफिज़।